यमुनोत्री राष्ट्रीय राजमार्ग पर सिलक्यारा से डंडाल गांव के बीच निर्माणाधीन सुरंग में बीते रविवार तड़के हुए हादसे में तकरीबन 40 मजदूर फंसे हुए हैं। घटना के बाद से हर कोई सदमे में है। ओडिशा राज्य के नवरंगपुर निवासी साइमन बत्रा उन मजदूरों में से एक हैं जिन्होंने सिलक्यारा सुरंग हादसे में मौत को करीब से देखा है। शॉर्टकट मशीन के ऑपरेटर साइमन की हादसे वाले दिन से ही तबीयत खराब है। उसने बताया कि जहां भूस्खलन हुआ उससे कुछ दूरी पर वह अपने कुछ साथियों के साथ बैठा हुआ था। एक सेकेंड में वहां बम ब्लास्ट जैसी आवाज के साथ मलबा गिरा और सुरंग में एक धूल का गुबार फैल गया, जिसके बाद से उसकी धड़कन बढ़ी हुई है और वह बीमार चल रहा है। यमुनोत्री हाईवे पर निर्माणाधीन सिलक्यारा सुरंग में भूस्खलन की घटना के 3 दिन बाद बुधवार को साइमन बत्रा वर्कर क्वार्टर्स के बाहर गुमसुम बैठा मिला। उससे घटना के दिन की जानकारी लेने पर उसने आपबीती सुनाई। साइमन बत्रा ने बताया कि वह और उसके कुछ साथी काम खत्म कर भूस्खलन वाली जगह से बाहर की ओर किनारे पर बैठे हुए थे। कुछ साथी अंदर की ओर थे। इसी बीच वहां बम ब्लास्ट जैसी आवाज के साथ भारी भूस्खलन हुआ और पूरी सुरंग में धूल का गुबार छा गया। उन्हें कुछ समझ नहीं आया कि क्या हुआ। वह अपनी जान बचाने के लिए बाहर की ओर भागे। वहीं अंदर बैठे मजदूर सुरंग के अंदर ही फंस कर रह गए। हादसे के बाद उसकी दिल की धड़कनें बढ़ी हुई हैं। घटना के बारे में सोचकर उसका सिर दर्द हुआ, बुखार भी आया। बताया कि अभी भी उसे कुछ अच्छा महसूस नहीं हो रहा है। उसके साथियों का कहना है कि घटना के बाद से ही साइमन गुमसुम रह रहा है और किसी से ज्यादा बात नहीं करता। इस तरह के हादसों के कारण मानसिक आघात के साथ शारीरिक दिक्कतें भी होती हैं, जिसमें नींद न आना, सिर दर्द और फोबिया की समस्या हो सकती है। इसके उपचार के लिए काउंसलिंग जरूरी है। यदि काउंसलिंग से भी व्यक्ति ठीक न हो तो उसे मनोचिकित्सक से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो डेस्क अमरुजाला.com। अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर YouTube पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें, वो भी HD क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।